पास है आज Xiaomi का लेटेस्ट फ्लैगशिप। दिस इज द Xiaomi 12 Pro 5G। Xiaomi ने इंडियन मार्केट में अपना लेटेस्ट फ्लैगशिप स्मार्टफोन उतार दिया है। आइए एक नज़र डालते हैं 12 Pro 5G के बॉक्स कंटेंट्स पे, देखते हैं उसका डिज़ाइन, कुछ स्पेक्स और फीचर्स। बॉक्स कंटेंट्स की बात करें तो आपको मिलता है एक सिलिकॉन केस, ऑल्सो USB-C to 3.5 mm audio adapter right in the box. This is the smartphone here in my hand. Also in the box, a 120 watt charger. This is a big brick or USB Type-C cable. आइए नज़र डालते हैं फ़ोन पे। काफ़ी स्लीक लुकिंग डिवाइस है Xiaomi 12 Pro। ये है ब्लैक मॉडल, बट इसमें आपको एक ब्लू और एक पर्पल शेड भी अवेलेबल किया जाएगा। ग्लास बैक है, गोरिल्ला ग्लास विक्टस ऑन द फ्रंट। द बैक इज ऑल्सो ग्लास। काफ़ी क्लीन स्मूथ फिनिश है, वेलवेटी फिनिश है जो फिंगरप्रिंट्स और स्मजेस कलेक्ट नहीं होती। क्लीन लुकिंग कैमरा स्टैक with a triple camera setup. On the bottom of the phone, the SIM tray, Type-C port, you'll see a speaker vent, और टॉप में भी आपको एक स्पीकर दिखेगा, साथ ही में एक इंफ्रारेड ब्लास्टर ऑन द राइट, पावर की और वॉल्यूम रॉकर। इस फ़ोन का वेट डिस्ट्रीब्यूशन काफ़ी बैलेंस्ड और इवन है। फोर्थ हाथ में काफ़ी प्रीमियम फील देता है ये डिवाइस। I really like the finish on the back, smudge free and clean. काफ़ी इंटरेस्टिंगली Xiaomi 12 Pro में दिया गया है एक क्वाड स्पीकर सेटअप। जी हाँ, एक नहीं, दो नहीं, 4 स्पीकर्स इस फ़ोन में दिए गए हैं और मल्टीमीडिया कंजम्पशन के लिए काफ़ी पावरफुल फ़ोन साबित होने वाला है। Another reason for that is the very capable 6.73 inch LTPO AMOLED डिस्प्ले। सो इस फ़ोन का रिफ्रेश रेट जाता है अप टू 120 हर्ट्ज WQHD प्लस रेजोल्यूशन के साथ, और ये डिस्प्ले सपोर्ट करता है HDR10 प्लस और Dolby Vision फॉर्मेट्स। सो एज आई सेड, वेरी प्रॉमिसिंग एंड केपेबल। कैमरास की बात करें तो आपको मिलता है 32 मेगापिक्सल अप फ्रंट इन द पंच होल। एट द बैक 3 50 मेगापिक्सल सेंसर्स। प्राइमरी सेंसर है इसका 50 मेगापिक्सल विद ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन। देयर इज अनदर 50 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड एंड अ 50 मेगापिक्सल टेलीफोटो विद 2x ऑप्टिकल जूम। Qualcomm Snapdragon 8 Gen 1 इस फ़ोन को पावर करता है। साथ ही में है अप टू 12 gigs ऑफ रैम और अप टू 256 GB ऑफ UFS 3.1 स्टोरेज। बैटरी की बात करें तो 4600 mAh बैटरी विद 120 वॉट फास्ट चार्जिंग सपोर्ट। लगभग 18 मिनट में ये फ़ोन फुल्ली चार्ज हो सकता है और साथ ही में दिया गया है 50 वॉट का वायरलेस चार्जिंग सपोर्ट और रिवर्स वायरलेस चार्जिंग सपोर्ट भी। सॉफ्टवेयर वाइज दिस MIUI 13 with Android 12 as base. So clean interface loaded with features as customization options, no ads, no spammy notifications. So all in all, the promise of a very premium and smooth user experience. So guys, this was a quick look at the Xiaomi 12 Pro 5G. Thanks for watching.